गाइस, मैं आज आपको ऐसी वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूं जिससे आप कुछ इस प्रकार के साउंड इफेक्ट्स और मॉडल जनरेट कर सकते हो। तो सबसे पहले अपना गूगल क्रोम ओपन कर लीजिए और उस पर पिक्साबे सर्च कर लीजिए और इस वेबसाइट पर क्लिक कर लॉगिन कर लीजिए। मैंने तो पहले कर रखा था। आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा जो आपको 3 डॉट्स दिख रही है। उस पर क्लिक कर मॉडल एंड साउंड इफेक्ट्स पर क्लिक कर कुछ भी डाउनलोड कर सकते हो, वह बिल्कुल फ्री में। तो कुछ ऐसी और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए